सांप्रतिक बन्या ओडिशार अनेक अंचल लोके विपन्न हो पड़ते हजार हजार हेक्टर चाष जमी धान फसल संपूर्ण नष्ट हो जाएगी। अनेक अंचल जल निष्कासन हो पारे ना किए खाइबा पाउनी तो किए घर भांगी जाइथिबारु पाल टाणी जीवन बिताउछि। ଏହି ବନ୍ୟା ବିପନ୍ନଙ୍କ ଦୁଃଖ ଦେଖି ତାଙ୍କୁ ସହାୟତାର ହାତ ବଢ଼ାଇଛନ୍ତି ଢେଙ୍କାନାଳର ପ୍ୟାଡ୍ ଓମେନ୍ ଭାବେ ପରିଚିତ ସାମ୍ବାଦିକା ଅଙ୍କିତା ସାହୁ। खोर्धा जिला बालीपाटना ब्लॉक पंफालो ग्राम पंचायत डेंग हुईकेरा तरडा विश्वाड़ी भद्रक जिलार तिहिड़ी चांदबाली ब्लॉक अनुगुल जिलार टिकरपड़ा पंचायत कटक जिलार बांकी ब्लॉक ओस्तिया एवं फुलाबाड़ी ग्राम में पहुंची महिला मानक सानिटरी पैड सह विभिन्न अत्यावश्यक खाद्य सामग्री बंटन करछंती ताहा पुणी कोनोसी सहायता बिना। सूचना अनुसार से केवल बन्या विपन्न पाखरे पहुंची ना आज को 8 वर्ष एवं महिला स्वच्छता सुरक्षा उपरे काम करि आछंती। से ढेंकानाल जिला सह राज्यर विभिन्न अंचल में निज खर्चरे सानिटरी पैड बंटन करने सह सचेतनतामूलक कार्य कर आसुछंती। ब्यूरो रिपोर्ट ONA खबर।